Hey people, welcome back to Gamers Workshop, your destination for smart, powerful, and value for money PC builds. We don't just build PCs, we build trust, uniting price and performance in every step. आज का जो बिल्ड है वो एक स्पेशल क्लाइंट बिल्ड है फॉर अ वेरी स्पेशल पर्सन, मिस्टर आदर्श महाजन जी फ्रॉम गया, एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन जिनकी कंपनी का नाम है पीपल लीफ, कार्व्ड, क्यूरेटेड, कस्टम सीएनसी डिज़ाइंस के लिए फेमस। पीपल लीफ के ज़रिए आदर्श जी ने इंटीरियर डिज़ाइन इंडस्ट्री में अपना एक स्ट्रॉन्ग नाम बनाया है और अब उन्होंने कॉन्टैक्ट किया गेमर्स वर्कशॉप को एक पावर पैक पीसी बिल्ड के लिए। आदर्श जी की डिमांड थी NVIDIA RTX 4060 के साथ एक ऐसा प्रोसेसर जो उनको ग्राफिक्स डिज़ाइन, रेंडरिंग और कैजुअल गेमिंग में एकदम स्मूथ परफॉर्मेंस दे, और हमने दिया उनको AMD पावर्ड सिस्टम विद NVIDIA RTX 4060 GPU. While considering future upgrades and reliability, we chose the Asus Prime P550MK जो Ryzen 3000 and 5000 सीरीज़ दोनों को सपोर्ट करता है। इसमें ARGB सपोर्ट भी है, तो बिल्ड को मिलती है परफॉर्मेंस के साथ स्टाइल। Now let's talk about the components we are working with for this build. AMD Ryzen 5 5600X प्रोसेसर, एक ऐसा प्रोसेसर चाहिए था जो मल्टीटास्किंग और रेंडरिंग के लिए परफेक्ट हो, और Ryzen 5 5600X इज़ द आइडियल चॉइस। इसमें है 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स जो फोटोशॉप, ऑटोकैड, स्केचअप, ब्लेंडर जैसे सॉफ्टवेयर को ईजिली हैंडल करता है। For the RAM, we chose the ADATA XPG 16GB DDR4 3200 MHz RAM जो एक परफेक्ट डिज़ाइन के साथ XPG की रिलायबल परफॉर्मेंस भी ऑफर करता है। क्लाइंट को चाहिए था फास्ट बूट, इंस्टेंट लोडिंग, तो दिया गया एक ब्लेजिंग फास्ट XPG Legend 800 1TB M.2 NVMe SSD। 1TB कैपेसिटी के साथ ये SSD 3500 Mbps रीड राइट स्पीड भी ऑफर करती है। सबसे पहले CPU को केयरफुली सॉकेट में फिट किया, फिर लगा स्टॉक कूलर और फिर सिंगल स्टिक रैम जो स्लॉट में लॉक किया विद दैट स्वीट सैटिस्फाइंग क्लिक। आदर्श भाई की सबसे बड़ी डिमांड थी RTX 4060 GPU और हम लाए उनके लिए Zotac का ट्विन एज एडिशन। ये GPU DLSS 3 और रे ट्रेसिंग के सपोर्ट के साथ आता है जो फ्यूचर प्रूफ भी है क्योंकि Zotac देता है अप टू 5 इयर्स की वारंटी। जब GPU हो RTX 4060 तो विजुअल डिज़ाइन का लेवल ही अलग हो जाता है। RTX GPU के लिए स्टेबल और एफिशिएंट पावर चाहिए होती है, इसलिए कस्टमर की डिमांड थी एंटी स्पोर्ट्स की RX 550 80+ ब्रॉन्ज 550 वाट PSU विद साइलेंट ऑपरेशन। बिल्ड शुरू हुआ और कोर कंपोनेंट से सबसे पहले हमने रेडी किया अपना मदरबोर्ड सेटअप फॉर पोस्ट टेस्ट। इस स्टेज में 5 चीज़ें इंस्टॉल होती हैं: प्रोसेसर, रैम, CPU फैन, 8 पिन एंड 24 पिन कनेक्टर। सारे कंपोनेंट्स इंस्टॉल होने के बाद हमने किया पोस्ट यानी कि पावर ऑन सेल्फ टेस्ट टू वेरीफाई दैट एवरी पार्ट इज प्रॉपरली फंक्शनिंग। फॉर द कैबिनेट वी चोज द Coconut Nova 220 गेमिंग कैबिनेट, ब्लैक मैट फिनिश, साइड टेम्पर्ड ग्लास पैनल, फ्रंट एयर फ्लो डिज़ाइन। इस कैबिनेट में स्टाइल भी है और कूलिंग भी।
पोस्ट टेस्ट के सक्सेसफुल होने के बाद हमने किया फाइनल इंस्टॉलेशन इनसाइड द कैबिनेट। सभी कंपोनेंट्स मदरबोर्ड, एसएसडी, जीपीयू, पीएसयू केयरफुली माउंट किया गए इनटू द कोकोनट नोवा 220 ब्लैक गेमिंग कैबिनेट। इस स्टेज पे सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है केबल मैनेजमेंट। हमने इंश्योर किया कि हर केबल सही से राउट किया जाए, एयर फ्लो ब्लॉक ना हो और इंटीरियर एकदम क्लीन और प्रोफेशनल लगे। हमने सिस्टम पर कुछ इनिशियल बेंचमार्क्स भी रन किए और रिजल्ट्स रहे काफ़ी इम्प्रेसिव। डिज़ाइन एप्लीकेशंस जैसे फोटोशॉप, ब्लेंडर, स्केचअप सभी स्मूथ चल रहे हैं और कैजुअल गेमिंग पे भी RTX 4060 ने अपना कमाल दिखाया। Care package being delivered. सबसे सेटिस्फाइंग मोमेंट था जब आदर्श भाई का चेहरा खुशी से चमक उठा जब उन्होंने देखा अपना न्यू कस्टम बिल्ड सिस्टम रेडी फॉर एग्जैक्टली हिज नीड्स। क्लाइंट खुश तो हम भी खुश। दैट्स द गेमर्स वर्कशॉप गारंटी। अगर आप भी अपने लिए एक ऐसा सिस्टम चाहते हैं जो बजट फ्रेंडली हो, हाई परफॉर्मेंस और फ्यूचर रेडी हो, तो कॉन्टैक्ट अस टुडे एट गेमर्स वर्कशॉप। एज वी ऑलवेज से, यूनाइटिंग प्राइस एंड परफॉर्मेंस।